जी नाज़रीन, सियालकोट से जावेद गुल की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में बेल्जियम के सफीर आर्चिबाल्ड वेंडर ग्राफ ने सियालकोट की तहसील समड़ियाल में सैलाब-ज़दा देहात का दौरा किया ताकि नुकसान की शिद्दत, मुतासरा अफराद की हालत जार और बहाली में दरपेश चैलेंजों का अंदाजा किया जा सके। डिप्टी कमिश्नर सियालकोट सबा असगर अली ने सैलाब से पहुंचने वाले नुकसानात और बहाली के इकदामात के मुतालिक ब्रीफिंग दी। बेल्जियम के सफीर ने सैलाब से मुतासरा घरों और फसलों का मुआयना किया। उन्होंने सैलाब से मुतासरा अफराद से गुफ्तगू की ताकि उनके नुकसानात और दरपेश मसाइल के बारे पूछा। इस मौका पर बेल्जियम सफारत खाना के फर्स्ट सेक्रेटरी जाइल्स हाशिज, अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर फॉर कोऑर्डिनेशन ह्यूमन अफेयर्स, पाकिस्तान के नेशनल ह्यूमैनिटेरियन अफेयर्स ऑफिसर सलीम अल रहमान शेख, असिस्टेंट कमिश्नर समड़ियाल गुलाम फातिमा बंदियाल और मकामी NGO बेदारी के ओहदेदारान प्रोफेसर अरशद मिर्जा और हिना नौरीन भी मौजूद थे। रखन शहरा के मुकाम पर सैलाब से टूटे हुए घरों में मौजूद अफराद से गुफ्तगू करते हुए बेल्जियम के सफीर आर्चिबाल्ड वेंडर ग्राफ ने कहा है कि पाकिस्तान के अवाम ने बहादुरी से कुदरती आफत का मुकाबला किया और इनकी हिम्मत और कुव्वत बर्दाश्त काबिल तहसीन है। उन्होंने कहा कि वो सैलाब से मुतासरा अफराद की हालत जार और उनकी जरूरियात के बारे में आलमी फॉर्म्स को आगाह करेंगे। उन्होंने कहा कि बेल्जियम को 2020 में शदीद फ्लड का सामना करना पड़ा, मगर तरक्की याफ्ता मुल्क होने के बावजूद मुतासरीन की बहाली उनके लिए एक चैलेंज थी। उन्होंने बच्चों को खेलने के लिए फुटबॉल्स दिए। डिप्टी कमिश्नर सबा असगर अली ने मकामी अफराद के लिए सफीर की गुफ्तगू का पंजाबी में तर्जुमा करके बताया। बेल्जियम के सफीर मकामी NGO बेदारी के कैंपस में गए, जहां मकामी कम्युनिटी ने राशन, सेहत और सफाई का सामान और मच्छरों से बचाव के नेट्स दिए जा रहे थे। दौरे की इख्तिताम पर बेल्जियम के सफीर ने गाँव खासा और शहबाजपुर पुल के करीब दरियाए चनाब में शिगाफ के मुकाम का मुआयना किया ताकि नुकसान की शिद्दत का मजीद जायजा ले सकें। कबल से डिप्टी कमिश्नर सबा असगर अली से बेल्जियम के सफीर मिस्टर आर्चिबाल्ड वेंडर ग्राफ ने उनके दफ्तर में मुलाकात की। मुलाकात में सैलाब मुतासरीन की बहाली के कामों में शरीफ मकामी और बैनुल अक़वामी फलाही तंजीमों के नुमाइंदगान ने भी शिरकत की। इस मौका पर बेल्जियम के सफीर ने गैर सरकारी तंजीमों और जिला इंतजामिया की जानिब से हंगामी सूरत हाल से मौसर तौर पर निमटने पर उनकी काविशों को सराहा और ताउन को खुश आइंद करार दिया।